Hello. Today's topic is sources of law. तो sources of law को simply हम ऐसे समझ सकते हैं कि from where the law is originated, from where it came into existence. This is what sources of law is. Custom, legislation and preceding. These are the major sources of law. First, custom. तो कस्टम क्या है? सिंपली कस्टम हम ऐसे समझ सकते हैं कि वो रिचुअल्स, वो प्रैक्टिसेस, वो ट्रेडिशंस जो पास्ट में या प्रेजेंट में भी लोग फॉलो करते आ रहे हैं, तो उसे एक लॉ का रूप दे दिया गया सोसाइटी के नीड के अकॉर्डिंग. फॉर एग्जांपल मैरिज रिचुअल्स हैं, हिंदू मैरिज एक्ट है, मुस्लिम पर्सनल लॉ है, और भी बहुत सारे ऐसे लॉज हैं, प्रैक्टिसेस हैं जो डिफरेंट स्टेट्स में, डिफरेंट रीजन में सबके अपने अपने अकॉर्डिंग जो कस्टम्स फॉलो किया जाते हैं उसे एक लॉ का रूप दे दिया गया सोसाइटी के नीड के अकॉर्डिंग. दिस इज व्हाट कस्टम इज. नेक्स्ट इज लेजिस्लेशन. लेजिस्लेशन वो लॉज जो पार्लियामेंट ने पास किए, जैसे भारतीय न्याय संहिता, इंडियन पीनल कोड, मोटर व्हीकल्स एक्ट है, राइट टू एजुकेशन एक्ट, राइट टू इंफॉर्मेशन एक्ट. ऑल दीज लॉज आर लेजिस्लेशन. लेजिस्लेशन मीन्स वो सारे लॉज, ऑल दोज लॉज दैट आर बीन पास्ड बाय पार्लियामेंट. लेजिस्लेशन. नेक्स्ट इज प्रेसिडेंट. प्रेसिडेंट सिंपली हम ये समझ सकते हैं कि वो लॉज जो किसी भी कोर्ट में एक जज ने जजमेंट दिया है और उस जजमेंट को फ्यूचर के लिए एक एग्जाम्पल के तौर पर यूज़ किया जा रहा है, या वही एक लॉ बन गया है और उसी के अकॉर्डिंग आगे के जजमेंट हो रहे हैं या आगे के लॉज जो भी हैं वो बन रहे हैं. प्रेसिडेंट का अगर हम एग्जाम्पल ले लें तो जो भी लैंडमार्क जजमेंट्स हैं, जैसे केशवानंद भारती वर्सेस स्टेट ऑफ केरला है, मेनका गांधी वर्सेस यूनियन ऑफ इंडिया है, और MC मेहता वर्सेस यूनियन ऑफ इंडिया है, विशाखा वर्सेस स्टेट ऑफ राजस्थान है. तो ये जो भी लैंडमार्क केसेस हैं जिनके जो एक प्रेसिडेंट बन गए हैं, जिनके अकॉर्डिंग आगे के जजमेंट हो रहे हैं और लॉज बनाए जा रहे हैं, वही है प्रेसिडेंट. नेक्स्ट टॉपिक इज नेचर एंड फंक्शन ऑफ स्टेट एंड इट्स रिलेशनशिप विद लॉ. तो नेचर ऑफ स्टेट क्या है? अ स्टेट इज एन organization, a political organization that has ultimate power, that has supreme power, that has a defined territory, a population, a government, and the government should be sovereign. This is what nature of the state is. तो फर्स्ट क्या है? किसी भी स्टेट की एक डिफाइंड टेरिटरी होना चाहिए. सेकेंड क्या है? पॉपुलेशन, एक डिफाइंड पॉपुलेशन होना चाहिए उस स्टेट में. थर्ड क्या है? गवर्नमेंट, एक गवर्नमेंट होना चाहिए जो फ्री है, सॉवरेन है. फोर्थ, सॉवरेन गवर्नमेंट होना चाहिए जिसके पास सुप्रीम पावर है एंड नो अदर स्टेट और अदर कंट्री हैज़ द पावर टू एंटर इन दैट कंट्री और स्टेट. सो दिस इज़ व्हाट द नेचर ऑफ द स्टेट इज. फंक्शंस ऑफ द स्टेट. तो फंक्शन ऑफ स्टेट में क्या आ जाता है? स्टेट को लॉज बनाने और जो पार्लियामेंट ने जो लॉ बनाया है उसे इम्प्लीमेंट करना, लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन करके रखना, जस्टिस, फेयरनेस, इसे मेंटेन करके रखना, उस स्टेट के सिटीजन्स का प्रोटेक्शन करना और स्टेट में पब्लिक के वेलफेयर के लिए काम करना. ये है फंक्शन ऑफ द स्टेट. नाउ व्हाट इज़ द रिलेशनशिप बिटवीन स्टेट एंड द लॉ? तो सिंपली लॉ इज़ अ टूल टू मेंटेन द फंक्शंस ऑफ द स्टेट. व्हाट आर द फंक्शंस ऑफ द स्टेट? अभी जो मैंने एक्सप्लेन किया है, डिस्प्यूट्स को सेटल डाउन करना, लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन रखना, वेलफेयर मेंटेन रखना,
पब्लिक के वेलफेयर के लिए काम करना, सिटीजन्स का प्रोटेक्शन करना। तो ये जो भी फंक्शंस हैं उसको मेंटेन रखने के लिए एक लॉ होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है किसी भी स्टेट में। तो स्टेट लॉ को इम्प्लीमेंट करता है और स्टेट को फंक्शन करने के लिए लॉ की ज़रूरत है। ये रिलेशनशिप है दोनों का। तो a state cannot function without law and a law cannot be implemented without the state. So simply law is the brain and state is the body. So without brain the body cannot function just as it is. Without law the state cannot function.